Hi guys, welcome to Manuver. This is very very important video which is demanded by many of the students. How to balance 12th board preparation with their entrance exam. Whether you are going for the law entrance exams like CLAT, Law CET, Symbiosis, SLAT, or for the IPMAT exams Indore, Rohtak, and the other IIMs, and PAT for NMIMS, SET General, Symbiosis, Christ University, and the other BBA entrance, and lastly Hotel Management entrance, NCHM CET JEE exam. So whichever entrance you are planning to write, make sure you should have a proper strategy, proper roadmap, so that you can balance your both the preparation. So in this video, I'll try to answer many of the questions which asked by the student. This is what the student doubt query which I try to answer this video. Before that guys, 27th of Feb, which is nothing but on Saturday 4 PM, I'm coming YouTube live. So that day we will be discussing complete strategy part. Also, if you have any question and doubt, you can ask then and there. Alright guys, so on 27th of Feb, we will meet live. Whether you are preparing for law entrance, BBA entrance, hotel management entrance, jo bhi aapke doubt query hai, you can ask me. So let's start the video. Before that, one golden line. It's okay to be the last mover, but be a fast mover. So if you have started your preparation little late, no problem guys. But do have a proper roadmap, important topic and its weightage, and finally preparation strategy. Before I proceed, I request you do share this video to all your friends who are preparing for law entrance, IPMAT, BBA entrance, NCHM CET JEE exam. Unko ye video share kar dena so that they can also benefit from this video. So first question, how to cope with the entrance exam crash course batch with the 12th board. This is what the most trending question which asked by the many of the students. So many institute talking about the crash course launch ho gaya, you can join the crash course and you can start your preparation. But at the same time, we need to understand the key point of the student, which is nothing but the pressure and panicness which is coming up. Dono ki preparation kaise balance karenge. So with this regard, we should have a proper strategy part, important topic jo exam mein aane wale uska weightage, कौन से टॉपिक लीव करने हैं जिसका वेटेज बहुत कम है या तो फिर वो टच नहीं करना, एंड व्हाट आर द टॉपिक विच वी कैन डू बिफोर द बोर्ड एग्जाम एंड आफ्टर बोर्ड एग्जाम. ऑल द एंट्रेंस आर देयर, सो बोर्ड एग्जाम के बाद कम टाइम मिलने वाला है. सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, व्हाट टू फोकस, 12th बोर्ड और द एंट्रेंस एग्जाम. इफ यू आर पेरेंट और स्टूडेंट वॉचिंग माई दिस वीडियो, यू नीड टू अंडरस्टैंड द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया टू गेट द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. इफ यू आर टारगेटिंग फॉर द लॉ एंट्रेंस और NCHM CET JEE होटल मैनेजमेंट एंट्रेंस, दोनों एग्जाम्स के रैंक एंड स्कोर के बेस पे ही आपको टॉप IHM और द टॉप लॉ कॉलेज में एडमिशन मिलेगा गाइस. सो 12th बोर्ड स्कोर हैव नो एनी रोल प्ले टू गेट इनटू द टॉप लॉ कॉलेजेस और टॉप IHM कॉलेजेस. उसके लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम का स्कोर ही लगेगा, उसकी रैंकिंग के बेस पे एडमिशन मिलेगा. कमिंग टू द IPMAT BBA एंट्रेंस, सेट जनरल, क्राइस्ट, फॉर ऑल दिस एग्जाम 12th बोर्ड का कोई रोल प्ले नहीं है. IPMAT में रोहतक को लेकर के देर इज अ वेटेज ऑफ 12th बोर्ड. फॉर NMIMS एंड PAT मिनिमम 12th बोर्ड में परसेंटेज होना चाहिए, सो डू चेक द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया. सेम गोज टू द सेंट जेवियर एंड द अदर BBA एंट्रेंस. सो बीइंग एन इंडियन मेंटालिटी, इट इज ऑल टाइम हाई डिमांड की बोर्ड के एग्जाम में 80 प्लस आना चाहिए, 90 प्लस आना चाहिए. सो नो डाउट इट इज वेरी गुड अगर आपका परसेंटेज अच्छा आ रहा है, बट एट द सेम टाइम डू चेक एंट्रेंस एग्जाम का कितना इंपॉर्टेंस है कॉलेज को लेकर के एंड 12th बोर्ड का कितना इंपॉर्टेंस है. सो आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू अबाउट द 12th परसेंटेज का इंपॉर्टेंस एंड एंट्रेंस का इंपॉर्टेंस आपके एडमिशन को लेकर के. नेक्स्ट क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट, आफ्टर बोर्ड एंट्रेंस प्रिपरेशन और वन ईयर ड्रॉप. इफ यू आर थिंकिंग अबाउट द वन ईयर ड्रॉप, यू आर डूइंग द बिगेस्ट क्राइम गाइस. सो इफ यू आस्क माय सजेशन, वन ईयर ड्रॉप की जो मेंटालिटी है उसको दिमाग से निकाल दो. फिल योर फॉर्म एंड रिग्रेसली प्रिपरेशन चालू करो विद दिस माइंड सेट दैट दिस ईयर यू विल बी क्रैकिंग द एग्जाम विदाउट फेल. आफ्टर द रिजल्ट वी विल टॉक अबाउट दिस क्वेश्चन, अभी के लिए क्वेश्चन दिमाग से निकाल दो, वेरी सिंपल. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सर ड्यू टू कोविड 12th की जो प्रिपरेशन है वो ऑनलाइन पूरी हुई है एंड बिकॉज ऑफ दैट प्रिपरेशन उतनी अच्छे से नहीं हो पाई है, एंड दूसरा प्रीलिम का भी टेंशन है, बट एट द सेम टाइम यू नीड टू अंडरस्टैंड सिलेबस में भी रिडक्शन हुआ है. सो यार उसका भी तो आपको एडवांटेज है, उसकी बात कौन करेगा. सो वॉट एवर प्रिपरेशन 12th बोर्ड की अभी तक हुई है, कोई प्रॉब्लम नहीं है. रेस्ट ऑफ द प्रिपरेशन जो रिमेनिंग टाइम बचा हुआ है उसमें करनी है अपने को. ठीक है, ओके, फाइनली लास्ट क्वेश्चन विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वाई नॉट टू थिंक अबाउट वन ईयर ड्रॉप. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना. इसका मैं दो रीजन दे रहा हूँ. रीजन नंबर वन, अगर आपने इस साल ड्रॉप दिया, व्हाट इज द गारंटी कि आपका नेक्स्ट ईयर एग्जाम निकलेगा ही, नो गारंटी, राइट. दूसरा रीजन, लेट से यू हैव गिवन द ड्रॉप और आपने प्रिपरेशन किया, अगर पेपर एक्स वाई जेड रीजन से टफ आ गया, सरप्राइजिंग आ गया द वे इट हैपेंड क्लैट एग्जाम लास्ट ईयर में, तो एक साल का और फटका लगने वाला, मतलब दो साल आपका वेस्ट होगा विच विल हैम्पर इन योर करियर इन फ्यूचर. इफ यू गो फॉर द जॉब इंटरव्यू, ये क्वेश्चन आपको जरूर पूछेंगे कि ये गैप ईयर में क्या कर रहे थे आप. सो हैव टू डिफाइन दैट, जस्टिफाई दैट, वेस्टिंग ऑफ टाइम होगा. सो दीज आर सम रीजन जो मैं ईयर ड्रॉप के लिए मना करता हूँ सारे बच्चों को. सो ईयर ड्रॉप के बारे में अभी नहीं सोचना है, फुल फ्लेज में प्रिपरेशन करनी है. रिजल्ट के बाद अपन बात करेंगे क्या करना है आगे. ठीक है, ऑलराइट, सो दीज आर सम FAQs कमिंग फ्रॉम द स्टूडेंट साइड. यूट्यूब लाइव आ रहा हूँ मैं 27th ऑफ फेब 4 PM.
डिस्कशन का जो पॉइंट है, हाउ टू बैलेंस स्टडी विद योर 12th बोर्ड एंड एंट्रेंस की प्रिपरेशन को लेके, विच सेक्शन टू फोकस, प्रिपरेशन स्ट्रेटजी में कंप्लीटली देने वाला हूँ आपको, चाहे आप लॉ एंट्रेंस के लिए जा रहे हो, होटल मैनेजमेंट या बीबीए आईपीमेट एग्जाम्स को लेकर के, डूज एंड डोंट के बारे में अपन बात करेंगे. डोंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो नहीं करना उसको अपन पहले समझेंगे, राइट, सो दैट वी शुड नॉट वेस्ट आवर टाइम इन दैट. और डूज तो बात करेंगे ही अपन, बुक्स मॉक्स सब चीज को लेकर अपन बात करने वाले. सो गाइज वन सेकंड लेट मी रिमाइंड यू, वीडियो को शेयर कर दो आपके फ्रेंड को, उसको भी हेल्प कर दो यार, उसका भी कुछ भला हो जाए. तो मिलते हैं अपन 27th of Feb को. आपके सारे क्वेश्चन रेडी करके रखो, और कुछ डाउट क्वेरी है तो कमेंट में भी पूछ लो मेरे से. तो अपन 27th को मिलते हैं, टिल देन ऑल द बेस्ट, थैंक यू.